क्या छींक रोकने से सच में इंसान मर जाता है? तो इससे पहले हमें ये जानना होगा कि छींक आखिर आती क्यों है। दरअसल जब भी हमारी नाक में जर्म्स या फिर डस्ट पार्टिकल्स घुस जाते हैं तो ब्रेन को सिग्नल पहुंचता है कि जल्दी से इनको बाहर निकालो। तो हमारे हार्ट से 160 किलोमीटर पर आवर का फोर्स लगता है इसको बाहर निकालने के लिए, जिसे हम छींक बोलते हैं। और यदि इस फोर्स, इस प्रेशर या फिर इस छींक को रोकने की कोशिश की तो ये अंदर ही रह जाएगी, जिससे आपकी गले की नली फट सकती है, आपके कान के पर्दे फट सकते हैं और आंखों की नसें लाल पड़ सकती हैं और आपके ब्रेन में इन्फेक्शन भी हो सकता है, परंतु आप कभी मरोगे नहीं। क्या आपने कभी छींक को रोका है? कमेंट में यस और नो जरूर बताना।